बटुक भैरव मंत्र अर्थ, महत्व और लाभ। बटुक भैरव साधना एक आपदुद्धारक बटुक भैरव मंत्र है, जिसका अर्थ है समस्याओं को दूर करना। भगवान भैरव की साधनाओं को वर्तमान कलयुग के दौरान सबसे सरल और सफल साधनाओं में से एक माना जाता है। प्राचीन शास्त्र शिव महापुराण के अनुसार भैरव भगवान शिव का एक रूप हैं, जो अपने शिष्यों को सभी खतरों से बचाते हैं। शास्त्रीय शक्ति समागम तंत्र में भैरव की पहली अभिव्यक्ति का वर्णन किया गया है। आपद नाम के एक राक्षस ने प्राचीन काल में अत्यधिक तपस्या करके अजय होने का वरदान प्राप्त किया और यह वर भी हासिल किया कि उसकी मृत्यु केवल 5 साल के बच्चे द्वारा ही हो सकती है। इसके अलावा कोई भी उसका वध नहीं कर सकता। वरदान प्राप्त करने के बाद आपद ने हर जगह हाहाकार मचा दिया, देवताओं और मनुष्यों को परेशान कर दिया। वह अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करने लगा। जैसे जैसे उसके अपराध असहनीय होने लगे, तब देवताओं ने मिलकर चिंतन किया और उसके जीवन काल को समाप्त करने की योजना बनाई। इस संबंध में उन्होंने भगवान शिव से सहायता के लिए प्रार्थना की। भगवान के चिंतन मंथन से एक शानदार प्रकाश चमक उठा, जिससे एक 5 साल के बच्चे बटुक भैरव की उत्पत्ति हुई। बटुक की उत्पत्ति के साथ ही चौतरफा आकाशीय ज्योति प्रवाहित होने लगी थी, जो कि बटुक के अस्तित्व में आते ही विलीन हो गई। बाल बटुक को सभी देवगण ने आशीर्वाद दिया। इसके बाद बटुक कभी नहीं रुके, नहीं बल्कि अजय हो गए। बटुक भैरव ने राक्षस आपद का वध किया, जिससे उन्हें आपदुद्धारक बटुक भैरव या उपनाम भैरव के नाम से जाना जाने लगा। उन्होंने ही राक्षस आपद का वध किया था। भैरव वह देवत्व हैं, जो अपने भक्तों की समस्याओं का समाधान निकालने में मदद करते हैं। उसी समय से आपद शब्द समस्याओं का पर्याय बन गया है। बटुक भैरव मंत्र एक पवित्र मंत्र है, जो भगवान शिव की ऊर्जाओं और सकारात्मक आवृत्तियों से जोड़ता है। सभी सुखों को प्राप्त करने और सभी इच्छाओं को पूरा करने के लिए बटुक भैरव मंत्रों का उच्चारण किया जाना चाहिए। इस जादुई मंत्र में भगवान बटुक भैरव के सिद्धांतों को आकर्षित करने और देवता के महत्व को बढ़ावा देने की क्षमता है। यह मजबूत मंत्र भगवान शिव के भयानक रूपों की सकारात्मक ऊर्जा से जुड़ता है, जो उपासक को सौभाग्य और सिद्धि प्रदान करता है। आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए बटुक भैरव मंत्र का जाप किया जाता है। चूंकि बटुक भैरव भगवान शिव के उग्र अवतार हैं, वे विशेष रूप से आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए अत्यधिक पूजनीय हैं। भगवान बटुक भैरव को क्षेत्रपालक, मंदिर के रक्षक और यात्री के रक्षक के रूप में भी जाना जाता है। इसलिए यात्रा शुरू करने से पहले भगवान बटुक भैरव की पूजा करनी चाहिए, खासकर अगर रात के समय में यात्रा कर रहे हैं। बटुक भैरव मंत्र वे कैसे मदद करते हैं? बटुक भैरव की भक्ति तांत्रिक साधना का एक महत्वपूर्ण पहलू है। भैरव मंत्र सबसे शक्तिशाली सुरक्षा मंत्रों में से है। भैरव शिव का उग्र अवतार, काल या समय का प्रतिनिधित्व करते हैं। समय डर का भी प्रतीक है, जिसे कोई टाल नहीं सकता। भैरव की पूजा करना साहस की पूजा करने के समान है। भैरव की पूजा भक्तों द्वारा उनके भय पर विजय पाने में मदद करने के लिए की जाती है। बटुक भैरव के बाल संस्करण को भी सम्मानित किया जाता है। यह सभी भय के स्रोत का प्रतिनिधित्व करता है। यह मंत्र अपने और अपने परिवार को दुश्मनों, राक्षसों, अलौकिक शक्तियों और यात्रा करते समय या अन्य समय में भय से बचाने के लिए दोहराया जाने वाला एक रक्षा मंत्र है। रक्षा के लिए मंत्र का जाप भक्ति भाव से करना चाहिए। बटुक भैरव मंत्र का जाप कैसे करें? शक्तिशाली बटुक भैरव मंत्रों का जाप भगवान बटुक भैरव की पूजा का एक हिस्सा है।
किसी भी मंत्र का 108 बार जाप दृढ़ होकर और ईमानदार उद्देश्य से करें। बटुक भैरव जल्दी प्रसन्न होते हैं और आपको अपने इच्छित उद्देश्य की शीघ्र अभिव्यक्ति के साथ पुरस्कृत करते हैं। बटुक भैरव मंत्र के जाप से उपासक को गुप्त विरोधियों, राक्षसों, बुरी ताकतों, काला जादू और बुरी ऊर्जाओं से बचाया जाता है। बटुक भैरव मंत्र का जाप करते समय नीचे दिए गए निर्देशों का पालन किया जा सकता है। स्नान के बाद नए स्वच्छ वस्त्र पहनें। अपने सामने रखी लकड़ी के टेबल पर काले तिल से एक ढेर बना लें। तिल के ढेर पर बटुक भैरव यंत्र रखें। घी का दीपक जलाएं और फिर फूल और सिंदूर से भगवान की पूजा करें। उपलब्धि और संतुष्टि के लिए प्रभु से प्रार्थना करें। फिर अपनी हथेलियों को जोड़कर भगवान के दिव्य रूप का ध्यान करते हुए मंत्र का जाप करें। विशेष रूप से बच्चों के लिए सुरक्षित और स्वस्थ जीवन के लिए बटुक भैरव मूल मंत्र का पाठ किया जाता है। बच्चे के मन, आत्मा और शरीर पर लाभकारी प्रभाव डालने के लिए इस मंत्र का जाप किया जाता है। बुरी नजर के दुष्प्रभावों के बारे में हम सब जानते हैं। जिस व्यक्ति पर बुरी नजर पड़ती है उसे इसका आभास नहीं होता है, लेकिन इसके परिणाम से वह खुद को बचा नहीं पाता। इससे उसके स्वास्थ्य को, उसकी संपत्ति को, उसकी सफलता को नुकसान पहुंच सकता है। इसके साथ ही उस व्यक्ति विशेष को जिसे नजर लगी है कई अन्य नुकसान भी हो सकते हैं। सबसे भयानक है छिपी हुई बुरी नजर। कई संस्कृतियों का मानना है कि जिसे बुरी नजर लगती है उसे कई प्रकार की आपदा का सामना करना पड़ता है या कई तरह के संकट उसके जीवन में बने रहते हैं। आमतौर पर माना जाता है कि पवित्रता के कारण नवजात शिशु और छोटे बच्चे बुरी नजर की चपेट में आसानी से आ जाते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि किसी बच्चे के निरंतर तारीफ करने से उसे बुरी नजर लग सकती है। यह भी माना जाता है कि बुरी नजर किसी व्यक्ति की शांति को भंग कर सकती है, नुकसान या पीड़ा दे सकती है। यह भी मान्यता है कि चूंकि शिशु कमजोर होते हैं, इसलिए वे बुरी नजर के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं। यह मंत्र उन बच्चों के लिए विशेष रूप से अच्छा है जो शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं और आसानी से बीमार पड़ सकते हैं। ऐसे परिवारों में बटुक मूल मंत्र का जाप करना चाहिए जिनके बच्चे हैं या जो बच्चे की उम्मीद कर रहे हैं। बटुक भैरव मूल मंत्र है। ह्री बटुकाय आपदुद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्री स्वाहा। यदि आप इस मंत्र का जाप नियमित रूप से करते हैं तो आप भविष्य में आने वाली समस्याओं से बचे रह सकते हैं। भावनात्मक रूप से शांत होने पर पारिवारिक जीवन में कलह और कठिनाइयां दूर हो जाती हैं। राज्य के अधिकारियों का पक्ष लेने और अदालती विवाद जीतने के लिए इस मूल मंत्र से बेहतर कोई मंत्र नहीं है। इस मंत्र की मदद से जीवन संकट और संपत्ति संबंधित खतरों से बचा जा सकता है। जब बटुक भैरव मूल मंत्र को समर्पण के साथ दोहराया जाता है तो व्यक्ति के जीवन से सभी संकट, बाधाएं और दूसरों से मिली धमकियां खत्म जाती हैं। किस ओर मुख करके इस मंत्र का जाप करें? बटुक भैरव यंत्र के सामने का जाप मुख्य रूप से हमारी चिंताओं को दूर करने के हमारे संकल्प को मजबूत करता है। अतिशयोक्तिपूर्ण जोश और प्रतिस्पर्धी मानसिकता वाले आधुनिक युवा आज अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए संघर्ष करते हैं। एक प्रतिष्ठित कॉलेज में प्रवेश प्राप्त करना और वांछित रोजगार प्राप्त करना कठिन हो गया है। सब कुछ आपके प्राप्त अंक और रैंक से निर्धारित होता है। कई परीक्षाओं को पास करना किशोरों में तनाव और चिंता का सबसे आम कारणों में से एक बन गया है।
दृढ़ संकल्प और कड़ी मेहनत की आवश्यकता होने पर भी बाधाओं को दूर करने के लिए हर स्तर पर भगवान की कृपा की आवश्यकता होती है। इस मंत्र का जाप करने से बच्चों को उनके लक्ष्यों को प्राप्त करने और कठिन प्रतियोगी परीक्षाओं को पास करने में मदद मिलती है। यह मंत्र छात्रों को निरंतर प्रयास करने के लिए प्रेरित करता है और उनके एकाग्र क्षमता को बढ़ाता है। इससे छात्र की क्षमता बेहतर होती है, जो कि उसे उसके निजी जीवन और व्यावसायिक जीवन में सफलता हासिल करने में सक्षम बनाता है। शिक्षा के अलावा यह मंत्र आपकी संतान को खेल जगत में बेहतर करियर बनाने के लिए प्रोत्साहित करता है। इस मंत्र की मदद से खेलत जगत में अपना करियर बनाने वाले छात्र को सफलता मिल सकती है। हालांकि इस बात का ध्यान रखें कि खेल जगत में करियर बनाने के लिए अन्य कई विशेषताएं आपके बच्चे में होनी चाहिए, जिनके आधार पर उसका इस क्षेत्र विशेष में चुनाव हो सके। खेलकूद प्रतियोगिता जीतने के लिए मानसिक शक्ति और सहन शक्ति दोनों की आवश्यकता होती है। मंत्र एक व्यक्ति पर मांसपेशियों की सहन शक्ति, व्यक्तित्व, प्रतिस्पर्धी मानसिकता, साहस, असफलताओं को दूर करने की क्षमता, बौद्धिक प्रतिभा, खुले दिमाग, कड़ी मेहनत, नैतिकता और सकारात्मकता भी प्रदान करता है। इसके अलावा व्यक्ति में प्रतिबद्धता और समय प्रबंधन की एक मजबूत भावना विकसित होती है। यह सभी गुण खिलाड़ी के लिए आवश्यक है। मंत्रों की मदद से इन्हें प्राप्त किया जा सकता है। किसी भी प्रकार की बीमारी से पीड़ित बच्चे के लिए बेहद अच्छा है। यह मंत्र कई तरह की समस्याओं को दूर करने में भी आपकी मदद कर सकता है। हालांकि आपके बच्चे का बिगड़ता स्वास्थ्य आपको हमेशा के लिए तनावग्रस्त कर सकता है। ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर की सहायता लेने के साथ साथ शक्तिशाली देवता की कृपा की आवश्यकता भी होती है। इस बीज मंत्र का जाप करने से भगवान बटुक भैरव प्रसन्न होकर आपके बच्चे का स्वास्थ्य बेहतर करते हैं, उसे तीव्र बुद्धि के साथ साथ ध्यान केंद्रित करने की क्षमता भी प्रदान करते हैं। जब छात्रों और शिक्षार्थियों को अपने शैक्षिक पथ और करियर में लगातार चुनौतियों और बाधाओं का सामना करना पड़ता है, तो उनके माता पिता को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि वे दृढ़ संकल्प के साथ इस मंत्र का उच्चारण करें। यदि आप एक ही समय में भगवान बटुक भैरव और मां बगलामुखी की पूजा करते हैं, तो ये बीज मंत्र आपकी कानूनी परेशानियों से उबरने में भी मदद कर सकता है। इस मंत्र के प्रयोग से आप अपने विरोधियों पर सफलता पा सकते हैं। साथ ही सुरक्षा, शक्ति और वर्चस्व भी बनाने में सफल हो सकते हैं। जब आप पूरे मन से उनकी पूजा करते हैं, तो वह न केवल आपकी कानूनी समस्याओं में आपकी मदद करते हैं, बल्कि बड़ी से बड़ी समस्याओं को सुलझाने में भी आपकी सहायता करते हैं। अगर कोई आपको नुकसान पहुंचा रहा है और आपको शांति से जीने नहीं दे रहा है, तो आपको बीज मंत्र का जाप करना चाहिए। यह बीज मंत्र आपके दुश्मनों को नष्ट करने में अविश्वसनीय रूप से प्रभावशाली है। यह मंत्र न केवल आपको नकारात्मक प्रभावों से मुक्त करता है, बल्कि यह उन लोगों को भी दंडित करता है जो आपके खिलाफ साजिश रचते हैं और उसे अंजाम देने की कोशिश करते हैं।